पहला दिन शाम 6:15 बजे। Is that the first person to enter in 6 years? This is the first time. Chalo. This time I'm more camera. It's very colorful. Nice. Kitne beds hai, bhai? Sirf itne hi beds hai? Why are all of them double beds? Oh no. Shit. No yaar. Oh shit, this is a triple bed. Thanks. Thank you, Bigg Boss. Aapne jo mera kaam kar diya. Thank you. Single bed, main lunga. Kyunki mujhe apna bed share karna kisi ke saath pasand nahi hai. Shaam 6:30 baje. So cute. I have a habit of putting them in the right place. Odd one out, clearly. That's crazy. Oh. Ooh. I know, right? Oh, wow. Ooh, what a cool. Since I'm supposed to like. Oh, yeah. It's crazy. You know, this gets recorded. It's the funniest part. Like, when they give you the answer. Look at these legs. Oh, pair. Dekho pair. Kya pair? Yeah, are we the first ones to enter? Ke bhi roop badalte nahi saache mein dhalte hain. I'm Ba. From the number of times I've come, I'm Ba. Oh, I think we should do this to everyone. Hi. Oh, they can't use this Nayandeep song. Sorry. Start plus. Nayandeep, this is Bilal. Nice to meet you. Hi. Nice to meet you. Maine pehle bhi aapko kahin dekha hai. Maine bhi aapko kahin dekha hai. Maine bhi aapko kahin dekha hai. You know the best thing? Unhone mere ko pehle bheja hai. So, ek hi single bed hai jo maine. Oops! Oh no! Yeah. I was eyeing that bed. Don't we keep ka jhagda khatam? I don't know. Huh. I think I'll take... Hi, Bigg Boss. How you doing? Good options, huh? How you doing? Yeah. Except that. 3 people, bapri, in one bed. Okay. So, I'm going to select mine as soon as possible. There are no others. That's the only problem. That's why I took this. अगर बाय चांस ये बेड चला जाता ना तो इमेजिन क्या होता मेरे साथ यार क्या होता है तेरे साथ मैं तेरे साथ सोता फिर हाँ यार I would have shared that would have been worse or that would have been much better for you. Please do not take note of all these that he says because well, yeah, everything goes on record. I'm so excited. He's my brother. You can keep your bags there. मैंने बैग बना लिया है that भाई साहब को that place is a washroom. Why are you speaking in English? अरे English में पूछ लिया. No, ये उसका problem है. ये उसका प्रॉब्लम है नहीं नहीं ये तो बड़ा रीजन होगा मैं अरे अरे मैडम पुल करना है यहाँ पे आ जाना भाई नहीं तो फिर कोई और आ जाएगा नो हो या तो हम तुम्हारे बाजू सोएंगे एक ही बिस्तर पे नहीं तो फिर हम कहीं दूर ही सही शाम 7:45 बजे Thank you. It's a nice today's day. What is this? Where do I begin? This is a bathroom. Where do I begin? Is it hard to wear? Today is the day. No, why do I have these hands? What's up, bro? You or never? What is that? You or never? The end. ये क्या king wing बनाएंगे उसके लिए? This is the end. ये bag यहाँ पे रखना है शायद. और हमें bag यहाँ पे रखना है. वे किरण. वहाँ पे बैठे हैं लोग चलो देखा जाए क्या हो रहा है बैठ के दिस आर ऑल नाइस फोटो स्पॉट्स ये खोलो पुलने ने पूछे ऊपर देखो ना अच्छा पुश अभी खुला स्लो क्लैप यू जस्ट हैड योर आलिया बट नो मैं बहुत बढ़िया हाउ आर यू अरे सर अभी जल्दी से बैठ ले लो मैं टिप्स कर रहा हूं दो गाड़ी यहां पर आ रही है मैं इस पे टिप्स कर रहा हूं This is mine. I take this. This is mine. I'm on the red one. This is mine. This is so mine.
हम लोग को भी कुछ निकाल के रख देना चाहिए बेड पे बैग से रख लो ना कौन सा अरे यहाँ बैठना है सल्लू चल आई बी सल्लू भाई यू बी लरीसा जस्ट प्ले दिस ठीक है हाँ तो लरीसा क्या चल रहा है बिल्कुल खराब चल रहा है मुझे इधर बिल्कुल मन नहीं कर रहा बहुत नेगेटिव वाइब्स है एंड आई वांट टू गेट आउट ऑफ दिस प्लेस मुझे जल्दी निकलना है आउट ऑफ दिस प्लेस तुम्हें पता है कितने लोग कितने प्रतिशत भारतीय इसमें अंदर आना चाहते हैं तो उनको आने दो यू वाना गो आउट यू वाना गो आई कांट कीप अप विद यू ऋषभ सो सर क्या हुआ था लरीसा टास्क में थोड़ा हमें बताइए कौन सा टास्क की बात कर रहे हो सैटरडे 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 अरे अरबाज बताओ इसको यार मैं सैटरडे बोल रहा हूँ और आई कैन बी मुन्ना भाई ऑल्सो रे लरीसा अरे क्या रे तू इधर क्या कर रही है ये बिल्कुल नहीं है मुन्ना वेट आई विल ट्राई प्लीज रे लरीसा तू क्या कर रही है इधर ये नहीं है ये ही ऐसे और कैसे बोलता तू बोल के देखा मुझे नहीं आता तुझे आता तूने बोला यू सेड तू मैं बोल तो रहा हूं ना अभी अरे मेरी आवाज थोड़ी मोटी हो गई यार कुछ फंसा हुआ मेरे गले में ओ सजना हां ए लरीसा ओ सॉरी तेरा कॉन्सर्ट कैसा था कौन सा कॉन्सर्ट कॉन्सर्ट मैं सलमान हूँ आतिफ असलम नहीं हूँ शाम 7:15 बजे हेलो बिग बॉस हेलो कहाँ गए सब वाह अभी यहीं से पहुंचा यस कहाँ हो मेरे भाइयों बंधुओं मानव जी स्वागत नहीं करोगे हमारा वो गप्पे गप्पे वो सब पहले मैं स्वागत नहीं करोगे हमारा आ जाओ मैंने आ पता क्या सोचा था मानव सर ह्यूज सो मच प्लीज अंदर की तरफ जो बची कुछ बिस्तर पे पकड़ लो अपने अपने स्वागत नहीं करोगे हमारा कौन होता है कौन होता है अंदर आते ही आपने पहचान तक नहीं दिखाया आपने देखा मेरे को जो पहले भेजा उसका सिंगुलर बेड दिया इधर से हिलना मत स्कैंडलाइज मत करना अरे तू अपना ले ले तो जो अच्छा लगता है वो ले हम लोग ये भी पूछ रहे हैं कौन किधर है कौन किधर है हम लोग ये भी पूछ रहे हैं कौन किधर है अरे ऑफिस में तो कोई आके शेयर करेगा ही ना उससे बेटर है मैं ही शेयर करूं ऐसे के साथ जिसको मैं जानती हूं मुझे जानती हूं मैंने बैग मारा था लॉजिक ना हमारा आगे से लेफ्ट फर्स्ट ना हां बैग रख के आओ बैग रख के आओ बैग रख के आओ कहां जा इसके साथ वॉशरूम होगा इधर लेफ्ट में ऐसे लेफ्ट जा चल चल मैं चल रहा हूँ चल मानो सर हमें गाइड करेंगे भी बेड बुक नहीं किया इसने देख रहा है इसका तो मंडरा रहा है कुछ और ही है मंडरा रहा है मैंने कर दिया यार वो मेरा बेड है मेरा कौन सा वो मेरा ब्लैंकेट खोल के रख दिया था मैंने कब तय हुआ आते बोला था ना आते बोल दिया था मैंने बिलाल इज स्मार्ट बी लाइक बट आई हैव अ फीलिंग दैट यू थ्री हैव टू स्लीप इन दिस बेड हु थ्री थ्री वुमेन विल नॉट स्लीप इन दिस हु थ्री आई डोंट थिंक दे हु थ्री किम मानव सर और कोई एक और लड़का मैं तो नहीं बड़ा मैं तो छोड़ ही छोड़ जाऊंगा ठीक है एक थप्पड़ अल्ले बिग बॉस वायलेंस इज नॉट अलाउड एंड मोलेस्टेशन इज आल्सो नॉट अलाउड आई विल डू अ मी टू ऑन माय ब्रदर अल्लाह शाम 7:30 बजे Straight in the restroom. It is quite fancy. Oh wow. This is the storeroom. So do we keep our luggage here? Or? Yeah, I guess, yeah. Should. I think we should, yeah. Yeah? Yeah. Mm-hmm. Otherwise it's going to cramp our style. आ गए दो लोग और आ गए दो आए तीन आए फेल अटेम्प्ट्स तीन आए तीन चारों आ गए ऑल ऑफ देम
और एक बचा ना लंदन लंदन आ गया लंदन हैज कम ऑल ऑफ अस आर हियर हो गया खत्म बहुत मजा नवीन राज सारे गेम्स के लिए अनीशा एंड काम्या हाय हेलो गुड गुड अरे तुम्हारे राज हाय राज वेलकम टू लंदन हेलो नाइस टू मीट यू दिस फील लाइक लंदन बहुत फील लाइक लंदन गाइस जस्ट रिजर्व योर बेड्स जो बचे नहीं है आप लोग के वो लिए जो सिंगल बेड है वेल वेल इस पे मैं ऑलरेडी हूँ बस ये किसका है एवरीबॉडी गेट ऑन योर बेड राज नवीन नवीन दिस वन इट्स टेकन फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व ओह शिट नेक्स्ट मिडल ये वाला ये पूरा एक गेम खेलना पड़ेगा बैट के लिए ऐसा नहीं मिलने वाला भी टेकन है बाय द वे दे दो ना प्लीज बीच में कोई नहीं आएगी सच्ची ओहो ये मेरा वाला है यस आई गॉट थिंक डिड एनीबॉडी डू इट डज एनीबॉडी एल्स रिक्वायर इन बेटर यस यस डियर कर्मा आई हैव अ लिस्ट ऑफ पीपल यू मिस्ड वाओ व्हाट वाज इट आई ऊपर लिखा है अच्छा ये ध्यान भी नहीं जा रहा ना क्या है आपके पास बैट है आप बेड बेच रहे हैं आप बेड बेच रहे हैं क्योंकि अगर नहीं चाहिए किसी ने भी ये नहीं लिया है ये किसकी ये कोई भी नहीं लेगा ये मेरी है ये सॉरी अनदर थिंग ऑफ इट जगह बहुत है हां बहुत है मैंने कुछ रखा नहीं था 3-4 कोई बस तेरा और तेरा ही बेड है अकेला बेड पे सोता है ना बात होती है मेरे को मिल गया वैसे बेड नहीं एग्जैक्ट तेरा ही और तेरा ही बेड इतनी सुंदर लड़की बोल रही उठने 13 पीपल 13 बेड उठ के जाओ कहां है आपकी जगह ही नहीं बचा ये है मेहंदी तो मेरे पास होगा कौन सो रहा है भाई के साथ यार वो दे दो फिर मुझे हाँ वही तो बोलो ना चल चल कोजी कौन है तो वो वाले शेयर कर लेना तो ये ले लेना अरे नहीं वहाँ पे कोई नहीं है सालों का बंधन है रात पौने 8 बजे मेरा नाम अरीशा है अरीशा जैन और मैं बेसिकली इंदौर मध्य प्रदेश से हूँ And I did Miss India in 2011 when I was 18. And yeah, and then recently I started doing blogging and all. मैंने अपनी खुद की modeling agency start की थी इंदौर में. Because there's so many good-looking girls और उनको platform नहीं मिलता उधर इंदौर में. So then I tried helping them out. And now I'm into इंदौर की लड़कियों की मसीहा. मेरा नाम ऋषभ राणा है. YouTube पर हास्य चलचित्र बनाता हूँ. अरे फेसबुक पे आया फर्स्ट वीडियो जो पहली चलचित्र जो मेरी वायरल हुई थी इट वॉज मेरी बहन के साथ मैंने एक वीडियो बनाई थी तो इट वेंट अबाउट 3.5 करोड़ मैं ऐसे देख रहा था क्या हो क्या रहा है कैसे बढ़ गई एंड उसके बाद से फिर अब चल रहा है यूट्यूब पे बढ़िया मेरा नाम बिलाल है मैं क्विंट के लिए काम करता हूँ मैं उनके लिए वीडियोस बनाता हूँ स्केचेस लिखता हूँ एडिट करता हूँ रात 8 बजे मीडिया से जुड़े आप सभी सदस्यों का बिग बॉस के घर में हार्दिक स्वागत है सीजन नंबर 13 जो होगा सीजन 13 कुछ ही दिनों में शुरू होने जा रहा है यह सीजन 13 कैसे होगा यह जानने की जिज्ञासा आप सबके मन में जरूर होगी और अगर इसकी जानकारी आपको दे दी जाए तो कितना अच्छा होगा जो आप दोगे नहीं अफसोस बिल्कुल सही कहा क्योंकि वक्त से पहले
यानी वर्तमान में भविष्य का पता लग जाए तो जिंदगी से रोमांच निकल जाता है। इसलिए फिलहाल रोमांच को बनाए रखते हैं और उस सही वक्त का इंतजार करते हैं जब परतें खुलेंगी और खुद ब खुद सारी बातें सामने आएंगी। पिछले सालों की तरह इस बार भी आप सबको सबसे पहले यहां आकर कुछ वक्त बिताने और इस शो के कुछ पहलुओं को अनुभव करने का अवसर मिल रहा है। आप सब पहले साक्षी होंगे इस नई जगह में बने नए घर और नए सीजन के। हमारा प्रयास होगा आपके अनुभव को सुखद बनाने का और हम उम्मीद करते हैं कि आप इस अनुभव को खुलकर जिएंगे। ऑल द बेस्ट। थैंक यू बिग बॉस। थैंक यू। शुक्रिया। रात 8:15 बजे। मेरा नाम है काम्या जानी और मैं एक कर्ली टेल्स नाम के प्लेटफॉर्म को मैंने तो मैं इससे पहले न्यूज एंकर का हिंदी वर्ड क्या होता है समाचार पढ़ने वाली थी और मुझे घूमने फिरने का बहुत शौक था तो मैंने ये अपना एक प्लेटफॉर्म शुरू किया कर्ली टेल्स नाम का जहाँ मैं फूड और ट्रैवल के बारे में वीडियोस डालती हूँ। और अब सिर्फ मैं नहीं हूँ, मेरे साथ और 20 लोग हैं। एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन कंपनी जैसी हो गई है और हम बॉम्बे में हैं, दिल्ली में, दुबई में भी ऑफिस है, बैंगलोर में भी है। हायर सब कर्ली हेयर वाले होते हैं। आपके लिए तेरी सीवी रिजेक्ट। जस्ट जरूर नहीं, ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तेरे को नहीं, आपकी बाल कितने कर्ली हैं? नंदी। हाँ, तो मैं नैंदीप हूँ। मैंने स्टार्ट किया था बॉम्बे में एक पेपर में लिखने के साथ। अभी मैंने शिफ्ट किया है तो आई एम राइटिंग जॉब। तो नाउ आई राइट फॉर अ वेबसाइट। हिंदी में? हिंदी में। वेबसाइट का हिंदी नहीं होता है, ठीक है? संकेत स्तर। जो वीडियो देख रहे हो उनको समझ में नहीं आगा तो क्या, संकेत स्तर के लिए लिखता हूँ मैं एक इट्स ओके। सो उसके लिए लिखता हूँ, पिंगविला नाम है। एंड उसके लिए इंटरव्यूज करता हूँ बॉलीवुड एक्टर्स का एंड एक चैट शो करता हूँ। दैट्स इट। आप मुंबई से हैं? नहीं, मैं कलकत्ता से हूँ। 5 साल से बॉम्बे में हूँ। आप मुंबई में अकेले रहते हैं? मुंबई में नो, अकेले नहीं रहता, एक रूममेट के साथ रहता हूँ। क्या बिलाल के साथ रूम शेयर करोगे? नहीं। क्या बिलाल के साथ बेड शेयर करोगे? अब करना पड़ रहा है, जबरदस्त। थैंक्स टू यू, बट इट्स फाइन, ही इज लाइक माय ब्रदर। मेरा नाम मानव मंगलानी है। ये करियर मेरे लिए एक्सीडेंटल था एक्चुअली। आई स्टार्टेड ऑफ एज ए वेब डिजाइनर एंड एन एनिमेटर। एनिमेशन और वेब डिजाइनिंग, वेबसाइट बनाता था मैं बेसिकली। तो वहाँ से शिफ्ट हुआ एक्चुअली। वाशु भगनानी एक बड़ा प्रोड्यूसर है, उसके लिए मैंने 6-7 वेबसाइट्स बनाई। एंड तभी वेबसाइट्स का बहुत टाइम था, अराउंड 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ मैं। वेबसाइट्स वर ह्यूज, सब वेबसाइट पे ध्यान देते थे। तो वेबसाइट्स बनाते बनाते वाशु जी मुझे पार्टीज पे बुलाने लगे। मैंने तभी खाली एक बॉम्बे टाइम्स में ही छपता था पेज 3, तभी वेबसाइट्स पे पार्टियाँ नहीं छपती थी। सो आई डिसाइडेड कि मतलब ये पेपर से निकल के वेबसाइट्स में जाना चाहिए, पार्टी सेक्शन। एंड दैट्स हाउ इट बिकेम वायरल। एंड दैट वो टाइम से शुरू किया था। एंड आई बिकेम ए फोटोग्राफर। मैं पार्टीज पे जाने लगा और कैमरा लेके जाने लगा। एंड वहाँ से मैंने खींचना चालू किया। एंड आई स्टार्टेड ऑफ एज अ फोटोग्राफर, पैपराजी काइंड ऑफ। एंड देन फिर धीरे धीरे वो कीड़े होते हैं ना एक दूसरे की लाइफ में झांकने के, पीछा करके ब्रेकिंग स्टोरीज निकालने के, 10-10 घंटे खड़ा रहने के, वो सब किया, स्टार्ट किया। दिस वाज 2005, 2005-06 स्टार्टेड ऑफ बेसिकली। नाउ आई हैव अ टीम ऑफ अराउंड 15 स्प्रेड अक्रॉस बॉम्बे, दिल्ली, बैंगलोर में है, हैदराबाद में है, एक लंदन में है। सो दीज आर ऑल आवर फोटोग्राफर्स बेसिकली। एंड देयर इज एक वीडियो एडिट टीम है। फोटोज बिना परमिशन के ही लेते हैं? कभी परमिशन नहीं, अभी परमिशन की जरूरत भी नहीं है। टेल अस कोई एक एक्सक्लूसिव जो आपके दिल के। या शायद वन ऑफ द कूलेस्ट इंसिडेंट्स। या
सबसे कूलेस्ट होगा आराध्या का पहला पिक्चर उसने दो तीन साल दो साल तक मुझे लगता है वो पिक्चर बाहर नहीं आने दिया अपनी बेटी का कुछ ऐसा था और अचानक पता चला कि वो इंटरनेशनल नहीं डोमेस्टिक से जा रही है एंड देन आई हैड टू प्लान आई वाज वेरी फार अवे और मैंने प्लान करके बोला देखो छुपाएगी अपनी बेटी का फेस दो फोटोग्राफर जाना एक आगे से खींचना उसको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ताकि वो बेटी का फेस पीछे करे और एक पीछे से खींचना और पीछे वाला फेस मिला सो यू वर द फर्स्ट पर्सन टू क्रैक दैट एंड एक्चुअली आई वाज द फर्स्ट टू क्रैक मेनी थिंग्स एंड आपका रिश्ता टूटा है विद दिस आई एम वेरी पहले विद देम विद दिस ओ रियली No, but I have to tell you, मतलब मैं same field से हूँ. He has amazing goodwill in the industry. Like all actors, people say ना कि paparazzi के साथ culture मतलब होता रहता है खटास. But believe me, किसी से भी जाके पूछो मानव मंगलानी, you will always hear only good stuff. And he's amazing. How much he has helped me, not even being, you know, he didn't even give us pictures. He was not. I was writing for DNA. How much he has helped me. For that Priyanka Chopra wedding, I will never forget. And he's very good-hearted. Like, इसलिए good. And this industry is about goodwill. I think that is why he is why. And he hasn't changed. He has not changed at all. रात पौने नौ बजे. बैग रख लूं हां इधर जाके रख लो अपने स्टोर में ये पहला राइट मार क्या करते हो कहाँ से हो पहले सब लोग गाएंगे मैंने किसी का नहीं सुना तो मैं क्यों सुना कर चुके ना भाई अरे लीड क्या मुझे बुलाया पहले सब लोग अच्छा ये ठीक है ये बता सकते हो प्रियंका चंदानी एशियन एज में जर्नलिस्ट हूँ और दैट्स ऑल माय इंट्रोडक्शन एंड्स इट ऑफ इस एंड माय डांस सिंग अ सॉन्ग वी हैव ऑल डन दिस दिस वाज द ड्रीम आई डिड नो माय डांस नो वी ऑल हैव आई आई नो बोथ बट नो बट वी ऑल हैव डन इट सिंग सिंग वी ऑल हैव मोस्ट ऑफ द आप अगर कुछ लिखते हो तो वो बोल दो बस खामोश रहो और इंतजार करते रहो बस खामोश रहो और इंतजार करते रहो प्यार ऐसे भी होता है कि प्यार करते रहो ले रहे थे
रात 9 बजे। मैं बिल्कुल किसी को जज नहीं करता। मैं सिर्फ ऑब्जर्व करता हूं। अब भी बोला क्या कि जज नहीं ऑब्जर्व ये सबसे बड़ा बेड है तीन लोगों का ये अच्छा है कोई लोग के तीन तीन की बनती है ना तो एक साथ सो सकते बने चाहे ना बने वैसे भी एक रात ही तो सो रहे हैं सब वो एक ही बेड पे क्यों बैठना चाह रहे हैं बिकॉज वो बेड बड़ा है ना बड़ी चीजों के पीछे लोग आ जाते हैं बड़े लगते क्या बंदा भाई इसे भी बड़ा चंट है रात 10:45 कैसा लग रहा है बिग बॉस के घर में मजा आ रहा है अभी तक तो बहुत मजा आ रहा है डिफरेंट फीलिंग है कभी किया नहीं है ना ये सब हाँ क्योंकि बाहरी दुनिया में तो आपके लेंसेज सेलिब्रिटीज को फॉलो करते हैं यस कैसा अनुभव है जब दूसरे कैमराज आपको फॉलो कर रहे हैं एक्चुअली मेरा ध्यान कैमरा की तरफ इतना जा नहीं रहा क्योंकि अपने लोगों में इतनी बातें हो रही है इतनी मस्ती हो रही है तो इतना कॉन्शियस फील नहीं हो रहा एक्चुअली बड़ा अच्छा लग रहा है कैसा लगा घर घर तो बहुत अच्छा है कलरफुल वाइब्रेंट डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे प्रॉप्स और वो सब बहुत अच्छा बनाया है और आपके साथ जो दूसरे सदस्य इस घर में आए हैं शायद आप उन्हें पहली बार मिल रहे हैं कैसा लग रहा है उनके साथ बहुत अच्छा लग रहा है कुछ लोगों से तो मिला हूँ क्योंकि फील्ड के बंदे हैं सब चार पांच लोगों से तो बहुत मिला हूँ फील्ड पे मतलब मिलता ही रहता हूँ वो लोग से बाकी जो इन्फ्लुएंसर्स और ये सब आए हैं उन सबसे मिलकर अच्छा लगा बिग बॉस आप सभी घरवालों को एक कार्य सौंप रहे जिसे संबंधित एक चिट्ठी आपके सामने रखी है आप सबको लिविंग एरिया में एकत्रित करेंगे ओके फिर ये चिट्ठी किरण को सौंप देंगे ठीक है किरण इस चिट्ठी को सभी घरवालों को पढ़कर सुनाएंगी ओके डन जी थैंक यू रात 10:00 बिग बॉस आप सभी को एक कार्य सौंप रहे हैं इस कार्य का नाम है साइलेंट डिस्को इस कार्य के चलते सभी घर वालों को दो टीम्स में बांटे जा रहे हैं ये टीम्स इस प्रकार की होगी टीम है ऋषभ अच्छा ऋषभ एक साइड होते जाओ हाँ भाई ऋषभ बताए शौर्य विजय ओके किरण राज कौन है राज किरण कौन है किरण पढ़ रही है प्रियंका मैं हूँ इधर ही है मानव सर आप इधर हाँ टीम बी में लारिसा बिलाल बिलाल यू ऑलरेडी मेड इट काम्या कल्पेश राज अरिशा नवीन नैनदीप अब लिविंग एरिया में दो हेडफोन्स रखे गए हैं लिविंग एरिया में दो हेडफोन्स रखे गए हैं हर बार वकाओ की आवाज आने पर वकाओ बस ना भाई की आवाज आने पर एक नए राउंड की शुरुआत होगी तब दोनों टीम्स में से एक एक सदस्य को उस राउंड के लिए सामने आना होगा और लिविंग एरिया में रखे हेडफोन्स पहनकर बिना रुके नाचना होगा आपको तब तक नॉनस्टॉप नाचना रहना होगा जब तक आपके विरोधी नाचना बंद नहीं कर देता है जब आप में से कोई एक नाचना बंद कर देगा तो दूसरी टीम वो राउंड जीत जाएगी और उसको उस राउंड के लिए एक एक पॉइंट मिल जाएगा विजया और नयनदीप इस कार्य में हिस्सा लेने के साथ साथ इस कार्य के संचालक भी होंगे कार्य का हर फैसला संचालकों को ही लेना होगा कौन इस घर से बेघर होगा इस बात पर इस कार्य का गहरा असर होगा सो बी वेरी थिंग ओके बिग बॉस आशा करते हैं कि आप सभी इस कार्य को मनोरंजक बनाते हुए इसे पूरी ईमानदारी से निभाएंगे भगवान रात 10:15
Everyone is safe. Wakao! Wakao! इधर है वो? जा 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 जा। कोई भी नहीं है। मैं शुरू कर रही हूँ। और ये बात है? अच्छा, he she's gone first, okay fine. उसका माइक ही नहीं है उसके पास। मेरे भाई उधर की शुरू करें। गाने बजने चालू हुए? Don't disturb. नहा रहा है। उड़न चू चू तू चिड़िया फिर रंगी लाती हूँ। हेलो। आप लोग की हार मेरे हाथों लिखी है। सांस चढ़ गई भाई दोनों की। क्या मूव्स है उसके? अरे तीन सेकंड ये किसका रूल है? कहाँ जाए? He stop. करते रहे वो लोग। भाई ये तो दो एक पौने दो घंटा चल जाएगा। कोई अच्छा डांसर मिल गया तो 3:30 साल। ओ भाई का ऋषभ। ओ ऋषभ पता है भाई वो पूरे हेडफोन में इतना पसीना होगा छठे राउंड तक तो आदमी जाओ। ये सब तो सोचा ही नहीं बिग बॉस ने। हॉल्ट ले रही है एग्जैक्टली वो दो दो सेकंड का हॉल्ट शी इज टेकिंग ही इज नॉट टेकिंग ही इज बीन कंटीन्यूअसली डांसिंग। मैंने पहले भी बोला वो 3-4 बार रुक चुकी है दो दो सेकंड के लिए एक सेकंड के लिए। ही हैज एक्सेप्ट कर वो नहीं रुका है। ये लोग चढ़ा भी रहा है। हां वो देख नहीं एक्सेप्ट कर भंगड़ा भी कर रहा है। क्या हुआ डिमल का? उसका लैरिसा और गलत बोलेगा तो दो बार तक वापस पढ़ाएगी। But let's be fair. Although it's my team, we have to give it to them that they have pointed out a lot of times when you just maybe it was not 3 seconds, maybe 2 seconds, but you just stopped. मतलब स्टॉप दो तीन ट्रांजिशन एक मूवमेंट से दूसरे मूवमेंट ये हुआ एंड ही डिड डांस ऋषभ यार गुड वन ब्रो। मतलब इवन ऋषभ ओके ओके गिव इट टू हिम ओके आई एम अ फेयर जज आई एम वेरी फेयर पर्सन यार ब्रो कीटो डाइट 1 पॉइंट। रात 11 बजे आ गई मैं तेरे पास। क्यूट आ गई ओ ज़िली।
बॉडी नाचना नहीं है। गाना मत गाओ अदरवाइज सांस फूलेगी। Even if you guys are losing, I want to watch this. We are not losing. Of course you are losing at this point. 2-0. घूमर कर सकते हैं ना? करो कुछ भी करो मुझे क्या है? गणपति डांस भी करो चलेगा। बस नाचते रहो रुक घूमर। नाच बसंती नाच। Stop now! क्या करूँ तो? रुक जाओ। कुछ आता ही नहीं मुझे। I don't care if she wins, but she's won my heart. She stopped. For more than 3 seconds. Okay, point. रात 11:30 बजे विजय आजा। Do not stop even if the song stops. इसमें कुछ आई नहीं रहा अभी। हाँ, do not stop even if the song stops. Just start. Start when the song starts. कौन सा गाना है? नहीं, बोली तो रोड पर। अरे। वो भी नाचते हो, सुनाना देखते हो। मेरा रात के 3 बजे आने वाला है। कोई उठेगा ही नहीं। वो यार इतना नंबर आ रहा है, इसके बाद ही आ जाएगा। फिलहाल मैं इधर ही सोऊंगी, मैं देखूंगी। मैं इधर ही सोऊंगी। सब जाग रहे हैं, मेरा परफॉर्मेंस देख रहे हैं। मैं वरी कटरीना कैफ हूं ना। सुरैया जान लेगी क्या कार्ड बोला डाल दे डाल भाई तू भी यार उसको गाने से ज्यादा आपका जो भी है दोनों एंजॉय बड़ा कर रहे हैं, चेहरे पे दोनों खुशी है। ओ धर्मेंद्र धर्मेंद्र आ गए। क्रिएटिविटी दोनों को देनी चाहिए, अच्छा कर रहे हैं दोनों। मेरी साथ चढ़ रही है बैठे बैठे, उनका तो मैं सोच भी नहीं सकता। ये वो बहुत ट्रिकी है। मैंने बोला था बिग बॉस, आप सभी को बताना चाहते हैं कि इसी के साथ आपको दिए गए कार्य साइलेंट डिस्को की अवधि अब समाप्त होती है। बिग बॉस चाहते हैं कि दोनों संचालक विजेता टीम की घोषणा करें। थोड़ा सा मेरा टीम इस साइड आ जाएंगे प्लीज। एक बार हम आपको बताना चाहते हैं कि ये कार्य जो टीम बी है यानी कि नयन दीप की टीम वो जीती है, उनके लिए जोरदार तालियां हो जाए। और इसी के साथ होते हैं हमसे बिग बॉस विजेता टीम बी के सदस्यों को ढेर सारी बधाई देते हैं। दूसरा दिन सुबह 8 बजे बड़ बड़ के ना बड़ के।
नदियों पार सजन दा ठाणा नदियों पार सजन दा ठाणा किते कॉलेज जरूरी जाना किते कॉलेज जरूरी जाना दिल ला लिया ते परवाह दे नाल दिल ला लिया ते परवाह दे नाल ओ ना कर पाल रे पिए वाला बुलबुल ते ना बंगे भई ना कर पाल रे पिए वाला बुलबुल ते ना बंगे सुबह 10:15 बिग बॉस आप सभी को बताना चाहते हैं कि अब वक्त है आप में से किसी एक सदस्य का घर से बेघर होने का और वो सदस्य कौन होगा इसका फैसला आपको ही लेना होगा आपको कल दिए गए कार्य साइलेंट डिस्को की पराजित टीम ए के सदस्यों यानी ऋषभ शौर्य विजया किरण राज प्रियंका और मानव में से किसी एक सदस्य को घर से बेघर करने के लिए चुनना है ये जरूरी नहीं है कि आप कार्य में भाग लेने वाले सदस्यों के नामों पर ही विचार करें टीम ए का कोई भी सदस्य इसके लिए चुना जा सकता है मतलब हम टीम ए में से कोई जाएगा ना आई डांस वेल प्लीज और इसकी शुरुआत होगी बिलाल से ये यहां पे बैठे बिलाल हां सर आप बताइए कि आप टीम ए के किस सदस्य को इसी वक्त घर से बेघर करने के लिए चुनना चाहते हैं और क्यों और आपका कारण उचित होना चाहिए आई थिंक बहुत सोचने के बाद मैंने डिसाइड किया है कि मैं विजय जी को बोलूंगा बाहर जाइए क्योंकि ये जज थी कल और मुझे जज करने वाली थी ये वैलिड रीजन है बिग बॉस मेरा इंटरेक्शन थोड़ा कम हुआ है शौर्य के साथ तो शौर्य रीजन ये मेरा सिर्फ इंटरेक्शन इसके साथ नहीं हुआ है बाकी मेरे टीम मेंबर्स में से मुझे एक को सिलेक्ट करना तो मेरा बाकी सबसे इंटरेक्शन हुआ है मतलब मैं कहूंगा किरण बिकॉज कल रात को हमने एक ऐसे ही ड्रिल की थी उसमें मुझे पता लग गया कि मेरा नाम ले दिया सो आई थॉट आई थिंक मैं किरण का नाम लेना चाहूंगा दैट्स पॉइंट से ये मैं आई रियली वांट टू वोट फॉर ऋषभ हां डू इट कैन आई डू यू वी हैव गॉट नो वोट्स मैं ऋषभ को वोट करना चाहूंगी क्योंकि वो कब से मेरा केस ले रहा है मुझे इंदौर की रानी बोल रहा है जबकि वो खुद दिल्ली का है इसलिए बस मेरी रानी तो उन्हें बना रहा है इंदौर की रानी बोल रहा है ना उसको इंडिया की रानी नहीं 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 इंदौर इज फाइन सलमान खान भी इंदौर मानव हार्ड टास्क आई थिंक आई विल गो विद किरण क्योंकि वो सुबह से उठी और अभी तक नींद में उसको उठाना जरूरी है मानव यप किरण का नाम लेने के लिए हाँ? कोई वाजिब कारण दीजिए उफ एक्चुअली इंटरेक्शन थोड़ा कम था वो चुप चुप थी और अपने आप में ही ज्यादा थी आप यही बिग बॉस में थे ना इधर ही तो इधर ही था मैं प्रियंका शौर्य मेरा इनके साथ बात ही बहुत कम हुई ले पूरा तो पूछ ली थी क्या करें बात सुबह ही हुई है जो भी मेरा वोट जाएगा प्रियंका जी को बिकॉज मेरा उनसे उतना बात नहीं हुआ और बिकॉज उनको अभी ऑफिस जाना है तो उनके लिए अच्छा है उनके लिए अच्छा है कामयाब
आपके मुँह से मेरा नाम बहुत अच्छा लगा और मैं वोट देना चाहूंगी राज को शायद, क्योंकि वो लंदन से है और मुझे नहीं पता वो यहाँ पर ज़्यादा देर तक ब्लेंड कर पाएंगे या नहीं, तो वो हमारे साथ थोड़ी देर में फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे कि ये क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं, और मुझे लगता है उन्हें अपना देश याद आ रहा है तो राज नवी किरण से, हाँ किरण से मेरा इंटरेक्शन नहीं हुआ है इतना नहीं नहीं, इन तीनों में से, इन तीनों में से आई हैव वर्ड विद हिम और इनके साथ भी मेरा अच्छा बात हुआ है, बट किरण के साथ मेरा कुछ पता ही नहीं है. मेरा वोट जाएगा प्रियंका जी को, क्योंकि हमने कल एक गेम खेला था माफिया करके तो बहुत था मिस वहाँ में हो गया प्रियंका जी के, इसलिए प्रियंका जी मेरी उनके साथ इंटरेक्शन हुई है, सबके साथ इंटरेक्शन हुई है बस, लेकिन मुझे लारिसा ने जो वजह दी वो सही लगा मुझे कि उनको ऑफिस जाना है और वैसे भी हम एक घंटे बाद सब बाहर मिलने ही वाले हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता. यार इन लोगों ने कंफ्यूज कर दिया यार, बिग बॉस बोल रहा हूँ इन लोगों ने कंफ्यूज कर दिया सालों ने. वन मेरा एक तूने दिया बिलाल साले, हाँ करना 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 चेंज ही होता है अभी. क्योंकि सभी सदस्यों ने बहुमत से आपको घर से बेघर करने के लिए चुना है, इसलिए आपको इसी वक्त घर से बेघर होना है. आप अपना सारा सामान लेकर प्लाज्मा के दाईं तरफ के दरवाजे से होते हुए जल्द से जल्द बाहर आ जाएं. ये वाला तुझे याद न मेरी याद किसी से अब क्या कहना, तुझे याद न मेरी याद किसी से अब क्या कहना. चलो गाइस बाय, एक बार जाते थे आप अपने नाइट सूट में यहाँ से निकले, एक बार ये हो जाए फिर बैठ के प्रियंका से बात करना है, मेरा इंटरेक्शन कम हुआ है जरा उनसे पूछते हैं किसके बाय. चलो बाय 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 देखती हूँ दो मिनट में करते हैं नहीं मुझे ना वो मेरे को स्टोरी करने मारने के बाद सॉरी मारने के बाद एक वोट से बच गई बहुत सबसे ज्यादा आया गेम के लिए कौन से बिग बॉस में गया इंटरेक्शन थोड़ा रो लेते बाहर बात होती है वो कब था क्या खोलो ही मत दरवाजा बाय बाय बाय. पता नहीं कौन सी साइड से कहाँ जा रहा. सुबह 11:45 किरण को घर. वो बेचारी शौर्य ने सिर्फ एक इंसान से बात करी पूरे घर में सुबह में उठ के आज से वो और उसी ने विदाउट चाय चाय भी नहीं ली थी उसने और उसी को उन्होंने क्या कहा हमारा इंटरेक्शन इंटरेक्शन ही नहीं और क्या जानना था आपको. आप लोग ना बेवजह केस मत लो कुछ खेल लेते हैं. केस तो आपने उसका लिया हमारा हम तो बस उसके साथ ही हैं पर वो बच गई ना है ना हमारे साथ में नहीं जाते जाते बची आपकी बची तो हमारी वजह से पर आप आपने जो किया बहुत कीमती होता है. रो रही है वो तो रो रही है क्राइंग कम यश ओके माय हां तू बाहर जाके प्रेजेंट कर तुझे बहुत बुरा लगा ओके प्लीज प्रेजेंट कर ना कर मतलब यू वांट मसाला यार इसे ना हम लोगों ने उसको कन्विंस कर दिया कि तुझे बुरा लगा है. ओह गॉड बेचारे उनको क्यों ऐसे कर रहे हो इतना बुरा लगा आप बताओ शी क्राइ मैंने ठीक से देखा नहीं बट शी वाज जस्ट लाइक अपसेट अपसेट सेल्फ या एंड शी आस्क्ड आप जब बाहर आए ना देन यू आस्क्ड हु इज क्राइंग
अरे तो वही तो आपने बचा के लेकर आई है ना, कुछ नहीं किया आप रह रहे हैं इसीलिए गई सारे को भी हो रही है आप एक मिनट सर लो रही है कमी होता बेटर है अरे सर लाइक आप वोट कर रही है सर हो रही है तो ये पूरी कौन सा की बात कर रहे हो तुम नहीं भाई नहीं इतना इंटरेक्शन की बात बोलेंगी नहीं इनसे मेरा इंटरेक्शन हुई नहीं तो वो रो भी रही है तो मैं क्यों जाऊं नहीं अब रह दीजिए आप प्रियंका जी खेल गए आप आप सब लोग चाहते हो तो मैं जा रही अपने आप को विक्टिम बना रही है शौर्य को रुला के नहीं मुझे पता है वो रोएगी नहीं बट वो रो रही है वो स्ट्रांग वो मतलब इसे तो पूरी टीम जो थी ना वो इतनी हाँ उनको पहले से जानती हूँ तो मैं उनसे बात कर रही हूँ मुझे बता रही थी वहाँ पे उनको रोना नहीं था तो वो इधर आई थी उनका आंख देखो आई एम सॉरी बट ऐसा मतलब यू नो देयर इज नो हार्ट फीलिंग नहीं बट आपने ऐसे कैसे किया आप मुझे भी बता आप भी किस आपने मुझे भी बोला आपने आपने मेरे मुझे भी बोला ओके नो हां गले मिले ना मुझे मुझे भी इन्होंने बोला मुझे भी बुरा लगा है मुझे बहुत बुरा लगा है पक्का है मैं ना अंदर ही अंदर रो रही हूं मैं अंदर ही अंदर रो रही हूं ना सॉरी रो रही है पर आपने बोला था कि आप मुझे बोले रो रही हो दो लोग नहीं सुनिया नो मैं दो लोग सोचो तो शीट पे होगा दूसरा दिन सुबह 11 बजे अब वक्त है आप सभी सदस्यों का इस घर से विदा लेने का थैंक यू बिग बॉस बिग बॉस उम्मीद करते हैं कि इस घर में बिताया गया वक्त आपके लिए सुखद रहा होगा यस और यहां से आप यकीनन कुछ नए दोस्त और कुछ यादगार पल अपने साथ ले जाएंगे बिग बॉस आपको यहां आने के लिए धन्यवाद देते हैं और आगे की जिंदगी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं शुक्रिया बिग बॉस हम तो दोस्त ले जाएंगे अब आप सब अपना सामान लेकर प्लाज्मा के दाईं तरफ के दरवाजे से होते हुए जल्द से जल्द बाहर आ जाएं बिना गाना प्ले किए तो हम लोग जाएंगे नहीं गाना प्ले करो पहले उसके बाद सोचेंगे क्या बात है एग्जैक्टली सो व्हेन वी कम आउट लड़की ब्यूटीफुल कर गई चूर लड़की ब्यूटीफुल कर गई चूर ब्यूटीफुल कर गई चूर ब्यूटीफुल कर गई चूर